गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त सौरभ। होप सो आप लोग अच्छे होंगे। सो मैं भी निकल रहा हूँ, थोड़े से कुछ काम है। एंड एक्चुअली अभी मौसम दिल्ली में अच्छा सुहाना किया हुआ है, सो कुछ काम है एंड बहुत दिनों के बाद मैं निकल रहा हूँ और अपनी गाड़ी को भी निकालूंगा। आफ्टर लॉकडाउन में फ़र्स्ट टाइम गाड़ी को निकाल रहा हूँ, एक्चुअली आई थिंक आफ्टर 60 डेज़ के बाद। सो चलते हैं दोस्तों एंड हम बातें करते हैं। आज मैं अपनी गाड़ी को ऑलमोस्ट 1 वीक के बाद स्टार्ट कर रहा हूँ। तो चलते हैं दोस्तों, गाड़ी स्टार्ट एंड डोंट फॉरगेट टू वियर योर सीट बेल्ट। तो दोस्तों अभी हम चल रहे हैं, एक छोटा सा वॉक गाड़ी से करेंगे। उसके बाद हमने गाड़ी निकाला है। आज का मौसम बहुत ही सुहाना है। तो दोस्तों एक्चुअली ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबा नहीं बना पाया। एक्चुअली रीज़न ये था कि जैसे ही मैंने गाड़ी को निकाला एंड अपनी एसी को ऑन किया तो उसके कुछ देर के बाद इंजन लाइट ने ब्लिंक करना स्टार्ट कर दिया एंड इंजन भी अपनी पावर को थोड़ा सा लूज़ कर रहा था। तो मुझे समझ में नहीं आया, सो मैंने इससे गाड़ी को ज़्यादा अपनी दूर भी लेके नहीं गया, क्योंकि पता नहीं क्या कभी भी बंद हो सकता था। सो मैंने एसी बंद करके भी कुछ दूर गाड़ी को चलाया, तो बिना एसी के तो इंजन लाइट ऑफ हो जा रही थी। देखते हैं इसमें क्या इश्यू आ रही है। मैं 1-2 दिन में इसे गैरेज में लेकर जाऊंगा एंड ट्राई करूंगा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है इसमें एंड देखते हैं क्या है। इसलिए सॉरी दोस्तों, एंड मैं अगले ब्लॉग में आप लोगों को सारी डिटेल्स दिखलाऊंगा कि क्या प्रॉब्लम आई थी एंड हमने इसे कैसे फिक्स किया। थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग माय ब्लॉग। होप सबकी आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा। अगर आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें, जिससे समय समय पर मेरे वीडियोस आप लोगों के बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। थैंक यू गाइस एंड हैव अ नाइस डे।